मैंने गलत मीशो डाउनलोड कर लिया है। आज का वीडियो देखने के बाद तो आपको यही लगने वाला है और इसका प्राइस सुन के तो आपको इस बात पर यकीन ही हो जाए। मैंने मीशो से मंगवाया है ये मिनी ज्वेलरी ऑर्गेनाइजर। इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, कलर भी बहुत प्रिटी है, बहुत स्पेशियस है, क्यूट है। ट्रैवलिंग के टाइम में आप इसे आराम से कैरी कर सकते हो। इसमें आप अपने रिंग्स, नेकलेस, इयररिंग्स और भी छोटी मोटी ज्वेलरी सब आराम से कैरी कर सकते हो। मैंने एक आपको डेमो दिया है सब कुछ रख के, इसमें सब कुछ आराम से फिट हो जाता है। इसका लिंक आपको मेरे कम्युनिटी पोस्ट पे मिल जाएगा। इसका प्राइस ₹135। ऐसे और भी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।